जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं उनका आज पापड़ बनने वाला है। देखते हैं इनमें से कौन सी गाड़ी का पापड़ बनेगा। लगता है आज इसी गाड़ी का पापड़ बनने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। ओ तेरी, इसका तो पापड़ बन गया।